वेलकम टू माय चैनल होम ब्यूटी एंड क्राफ्ट टिप्स। फ्रेंड्स, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आ रही होगी उसको भी पुश कर लें ताकि मेरे वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, आज हम फ्रिज की पुरानी बॉटल का रीयूज़ करने वाले हैं बहुत ही यूज़फुल तरीके से। इससे हम बनाएंगे दो बहुत ही अच्छा और काम की चीज़। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो 1 लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रिज की बॉटल को हम इस तरीके से कट करेंगे। ये देखिए, इसका 3 पार्ट मैंने 3 ब्लॉक इसके निकाले हैं इस तरीके से, और इतना बड़ा पीस हमें कट करना है बॉटल का। और इसका ये जो ब्लॉक बना हुआ है इसको भी हमें छोटा छोटा स्क्वायर शेप में कट कर लेना है। तो इसे हम बाद में कट करेंगे, पहले हम इसको बनाएंगे। तो यहाँ से 20 से अब इसको हाफ़ पार्ट कर लेना है हमें। तो आप कैंची की मदद से इसको हाफ़ कर लें। ये देखिए, इस तरीके से हाफ़ करना है और यहाँ से थोड़ा सा और हमें कट करना है जिससे कि इसमें गैपिंग आ जाए। तो यहाँ से थोड़ा सा हम और कट करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से। इसके बाद हमें यहाँ पे एक होल करना है जो कि हम किसी भी नोकीली चीज़ से कर सकते हैं, या तो फिर आप स्क्रू ड्राइवर को गर्म करके भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें इस तरीके से एक कट लगाना है। एक साइड में हमें होल करना है और दूसरी साइड में हमें कट लगाना है। ये देखिए, इस तरीके से। और अब हमें किसी भी फैब्रिक का यूज़ करना है और इस तरीके से हमें इसको पूरा कवर कर देना है। इस तरीके से हम इसको अच्छे से कवर कर देंगे। ये देखिए, यहाँ पे इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से बॉटल के पीस को कवर कर दिया है और अच्छे से मैंने इसको ग्लू से चिपका दिया है। और इसका जो होल हमने किया हुआ था और जो कट हमने लगाया था उसी एरिया पे हमें फिर से एक बार कट लगाना है जिससे कि हमारे कपड़े भी कट जाएंगे। ये देखिए, मैंने कपड़े को भी हल्का सा कट कर लिया है और इसको इस साइड से होल कर लिया है। तो ये बनकर रेडी हो गया है। और अब हमें एक नेट ली हुई है जो कि डिज़ाइनर नेट है, उसका पीस हमने लिया है और इसको हमें 2 साइड से इसकी स्टिचिंग करनी है। तो नेट को हम उल्टा करेंगे और फिर उसके बाद 2 साइड से हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। सुई धागे से ही आप इसकी स्टिचिंग कर सकते हैं या तो फिर इस तरीके से। फिर हमें इसको बनाना है बो टाइप। तो दोनों साइड से हम पहले स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, एक साइड से मैंने कर लिया है और दूसरे साइड से भी हम इसको इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने दोनों तरफ से इसको स्टिच कर लिया है। और अब हमें इस साइड से जो कि ओपन वाला साइड है हमारा, उसको हमें सीधा कर लेना है वहाँ से हमें। तो ये इस तरीके से हमारी सिलाई अंदर चली जाएगी और ये अच्छे से सीधा हो गया है। और अब जो ये ओपन वाला पार्ट है हमारा, उसको भी हमें इन करके स्टिच कर देना है। तो ये देखिए, मैंने चारों तरफ से इसको अब अच्छे से स्टिच कर दिया। जो हमारा ओपन ब्लॉक था उसको भी हमने स्टिच कर दिया है। और अब हमें इसके बिल्कुल बीच से इस तरीके से चुन करके इसकी स्टिचिंग करनी है। मैं फिर से दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से छोटा छोटा हमें इसमें चुन देना है और इस तरीके से हमें इसमें प्लेट डालकर इसको यहाँ से सुई धागे से ही हमें इसकी भी स्टिचिंग कर लेनी है। और अच्छे से धागे को इसमें लपेट दें ताकि ये ओपन ना हो। दोनों साइड से अच्छे से सिल लें। ये देखिए, इस तरीके से दोनों साइड से बन गया है। और इस पे मैंने एक आर्टिफिशियल फ्लावर ऐड कर दिया है और जिसको मैंने ये जो हमने प्लास्टिक बॉटल से जो बनाया हुआ था, जिसको हमने फैब्रिक से कवर किया था, उस पर हमें इसको लगा देना है। तो यहाँ पे मैंने एकदम बिल्कुल सेंटर में इसके लगा दिया है। तो इस तरीके से ये बनकर रेडी हो गया है। मैं अभी इसका यूज़ बताऊंगी।
तो लेकिन उससे पहले जो हमने पीछे होल किया हुआ था, तो उसमें हमें एक छोटा सा ऊन लेना है, इस तरीके का रेड कलर का मैंने यहाँ पे ऊन लिया है, और एक छोटी सी पर्ल लेना है, और ऊन को हमें मोती के अंदर डालना है इस तरीके से, कि देखिए इस तरीके से। और फिर ये वाला जो हमारा पार्ट है उसको हमें, ये जो हमने होल किया हुआ था यहाँ पे, तो ऊन को उसके अंदर हमें इन करना है। तो किसी भी पतली चीज़ से आप इसको अंदर इन कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये इन हो जाएगा, और फिर उसके बाद हमें दोनों को अच्छे से बांध देना है। तो इस तरीके से हमें इसमें गांठ लगा देनी है। और ये बनकर रेडी हो गया है, और इसको हम यहाँ पे जो हमने कट लगाया हुआ था उसमें लगाना है। मोती हमने इसलिए डाली है कि जब हम कट पर इसको लगाएंगे तो ये मोती यहाँ से लॉक हो जाएगी और ये ओपन नहीं होगा। ये देखिए इस तरीके से लॉक हो जाएगा, फिर ये खुलेगा नहीं। आप जितने साइज़ का ऊन लेना चाहे ले सकते हैं, और जितना भी छोटा बनाना चाहे बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये बनकर रेडी हो गया है, और ये बन गया है हमारा कर्टन होल्डर, जिसको हम इस तरीके से कर्टन में अपने लगा सकते हैं और अपने कर्टन को डिज़ाइनर बना सकते हैं। तो गाइज़ बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसको मैंने इस तरीके से लगाया हुआ है कर्टन को अंदर करके, और यहाँ से मैंने इसको बंद कर दिया है। तो आई होप कि आपको ये वाला आइडिया पसंद आया होगा। और दूसरी जो ट्रिक है हमारी वो है, मैंने जो बॉटल ली हुई थी उसके मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं इस तरीके से, और जिसमें हमें ये जो पीस है उसमें हमें एक ऊपर होल करना है। तो यहाँ पे हमें बहुत छोटा सा होल करना है इस तरीके से। ये देखिए बहुत छोटा सा मैंने यहाँ पे होल किया हुआ है। और अब हमें लेना है रेशम का धागा। तो यहाँ पे हमने टेसल्स लिए हुए हैं, और इस तरीके से हमें धागे को इस पे लपेटना है। तो पूरा हमें इसको इस तरीके से, आप जिस साइड से भी चाहे लपेट सकते हैं, और पूरा इसको लपेट देना है। तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये देखिए इस तरीके से येलो टच पे आ गया ये। और अब हमें इयरिंग्स वाली हुक लेना है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे जो छेद किया हुआ था उसमें हमें इयरिंग वाली हुक लगाना है। तो उसको लगाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 बना लिए हैं, और इस तरीके की जो इयरिंग हुक आती है उसको हमें लेना है, और इस तरीके से हमें इसके अंदर इसको इन करना है। तो चलिए इसके अंदर हम इसको लगा लेते हैं, और आप चाहे तो इसको अच्छे से फिटिंग कर सकते हैं। ये देखिए मैंने होल जो बनाया था उसमें मैं इसको फिक्स कर दूंगी अच्छे से। इसको अच्छे से दबा दें ताकि ये निकले नहीं, और इस तरीके से हम इसको इसके अंदर रखेंगे। तो ये बनकर रेडी हो गया है, और अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। दोनों में मैं इसी तरीके से इसको डाल दूंगी, और इसको डेकोरेट करने के लिए हमें बस सिंपल सा इस तरीके की नग की पतली सी लड़ी लेना है, और इस पे हमें लगा देना है, और इसको हमें फैब्रिक ग्लू से चिपका देना है। अगर आपके पास फैब्रिक ग्लू नहीं है तो आप ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको अब हमें एक्स्ट्रा कट कर देना है। तो इस तरीके से ये बनकर रेडी हो जाएगा, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो अभी हम इसे सूखने देंगे। दोनों पे हमें इस तरीके से लगा लेना है, और ये हमारी इयरिंग्स बनकर रेडी हो गई है। बहुत ही प्यारी हमारी टेसल्स इयरिंग बनकर रेडी हुई है। तो आई होप कि ये आपको पसंद आई होगी। और इस तरीके के धागे से रेशम के आप बहुत ही अच्छी और ब्यूटीफुल इयरिंग्स बना सकते हैं पुरानी बॉटल का यूज़ करके। तो आई होप कि आपको पसंद आई होगी। और ये दोनों मेरी DIYs अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, और 1 लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।